भाई लोग जो है कि हमारी स्कॉर्पियो एमॉक इंजन की गाड़ी थी, इसमें काफ़ी तकलीफ़ें आ रही थी। 2 मैकेनिकों के द्वारा इसमें काम किया गया। साथ ही इसको काम कंप्लीट करने के साथ साथ इसमें समस्या थी, एक टर टर करके आवाज़ आती थी। काफ़ी परेशान होने के बाद हमारे मैकेनिक जो है कि घोसला वाले हैं, वो भी काफ़ी परेशान हुए थे। ये समस्या का सॉल्यूशन नहीं निकल पा रहा था। फिर मोहसिन भाई ने इसको इजेक्ट किया, कंफर्म करके पूरा मैटर को क्लियर किया। और फिर HLA की भी कुछ कहानियाँ आई इसमें, और कुछ कंडीशन इंजन के अंदर बेकिंग की भी आई। तो वो सारी वर्किंग को कंप्लीट करने के बाद इन्होंने चेक की। उसके जस्ट बाद में कुछ कंडीशन ECM की बनी, जो जिसमें ECM में इलेक्ट्रिक फॉल्ट था, उसको ECM को चेंज किया इन्होंने और सारी कहानी को क्लियर करके पूरी गाड़ी की बेकअप करी और काफ़ी संतुष्टिपूर्वक काम हुआ। और हम चाहते हैं कि मोहसिन भाई का उज्जवल भविष्य हो, और काफ़ी हमारे लिए सॉल्यूशन वाले काम किए उन्होंने, इसलिए हम उनका धन्यवाद करते हैं। तो दोस्तों आ जाइए हमारे पास में स्कॉर्पियो एमॉक। तो इस गाड़ी के अंदर एक अजीब ही समस्या है। गाड़ी जब हम नॉर्मली स्टार्ट रखते हैं, इंजन में कितना भी एक्सीलेटर दे दो साउंडलेस रहती है। जब हमने फर्स्ट गियर डाला, क्लच छोड़ा, इंजन पे जैसे ही लोड देंगे हम गियर का गाड़ी आगे बढ़ाने के लिए, तो इंजन में से कट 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 इस टाइप का एक साउंड आने लग जाता है। टक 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 इस टाइप का एक साउंड आता है। आवाज़ हमें ऐसी लगती है जैसे हमारा कनेक्टिंग आवाज़ कर रहा हो, या पिस्टन सीज हो, या फिर इंजेक्टर का फॉल्ट हो। तो चेक करते हैं, इस गाड़ी की ट्रायल लेते हैं सबसे पहले, क्योंकि कस्टमर काफ़ी परेशान हो चुके हैं इस गाड़ी को लेकर। इन्होंने काफ़ी काम करा चुके हैं, सिलू, पिस्टन, रिंग, इंजेक्टर, सारी चीज़ें चेक करा चुके हैं। तो आइए हमारे पास में, तो आज देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट निकलता है। तो दोस्तों हमने इसका ट्रायल लेते लेते 4 नंबर इंजेक्टर का सॉकेट निकाल के देख लिया, चला के देखी गाड़ी, वही साउंड था। 3 नंबर का निकाल के देख लिया। जैसे ही हमने 2 नंबर इंजेक्टर का सॉकेट निकाला, गाड़ी फ़ौरन साउंड लेस हो गई। तो मतलब हमारा 2 नंबर सिलेंडर से साउंड बन रहा है। तो अभी देखिए हम 2 नंबर का इंजेक्टर का सॉकेट निकाल के चला के देखते हैं गाड़ी, और फिर देखते हैं आवाज़ इसकी बिल्कुल साउंड लेस हो जाएगी। थोड़ी देर चिपका दो क्या?
तो दोस्तों हमने अभी गाड़ी के अंदर फर्स्ट गियर डाला और क्लच दबाया, ब्रेक दबाए और क्लच को जैसे ही हम धीरे धीरे छोड़ रहे हैं तो इंजन पे लोड पड़ रहा है। उस कंडीशन में हमारे इंजन में से कट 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 इस टाइप का साउंड आ रहा है। तो ये समस्या आती है हमारी इंजेक्टर का, अगर फ्लो बढ़ जाता है, जैसे हमारी नोजल थोड़ी सी डाउन हो जाती है पिन, तो उस कंडीशन में भी हमारा फ्लो बढ़ जाता है, तब भी हमारी आवाज़ ऐसी आती है। तो हम क्या करेंगे, 2 नंबर का इंजेक्टर 3 में डालेंगे, 3 का 2 में। अगर साउंड हमारा 3 नंबर पे आ गया तो हमारे इंजेक्टर का फॉल्ट है, और अगर 2 पे ही रहा तो फिर हमारे सिलेंडर की दिक्कत है। तो ये चीज़ चेक करते हैं। फर्स्ट गियर का निकाल, 1 नंबर सिलेंडर का लगा दे, 2 नंबर दिखाओ, निकाल अब 2 का, हाँ उठाओ, निकाल, करो स्टार्ट। उठाओ, बोल के ना उठाओ। अब एक काम कर, हवा मार पहले इसमें इंजेक्टर में। कंप्रेसर वगैरह हम इंजन का चेक कर चुके हैं। 2 नंबर 3 नंबर सिलेंडर का कंप्रेसर बिल्कुल ओके है, और कनेक्टिंग की लेंथ भी हमने देख ली है गेज डाल के। कनेक्टिंग 2 नंबर और 3 नंबर पिस्टन पूरा टॉप पे आ रहा है। 2 नंबर का कनेक्टिंग बेंड होता तो उसका टॉप डाउन जाता, लेकिन टॉप डेंट सेंटर बिल्कुल ओके है। हेलो, अरे मैं बोल रहा हूँ इसके अंदर 2 नंबर सिलेंडर का सॉकेट निकालने पे ही आवाज़ बंद हो रही है। तो इसमें मुझे ऐसा लग रहा है पिस्टन सीज है। इंजन में कुछ काम करा है क्या इसके अंदर? नहीं, जो पुराना इंजन था ना इसका, हाँ, तो अपन ने सिलो पिस्टन में गेट नया डलवाया, सब कंप्लीट करवाया, उसमें भी आवाज आई। अच्छा, पुराना ये इंजन दूसरा डाला आपने हाँ, इंजन दूसरा वाला लिया, कंप्लीट अपना इस आवाज़ के लिए? नहीं, आवाज के लिए नहीं, दूसरी भी बहुत सारी समस्या थी इसमें। ये आवाज़ थी क्या उस इंजन में? हाँ, उस इंजन में नहीं थी सही आवाज, बाकी उसके सिलो पिस्टन में गेट नया डाल दिया मैकेनिक ने, हाँ। उसकी आवाज कंप्लीट थी। अच्छा, ये आवाज़ फिर भी आ रही थी सिलो पिस्टन रिंग डालने के बाद भी? हाँ, फिर भी आ रही थी आवाज। अच्छा, ये इंजन अपने जो डाला ये दूसरी गाड़ी के अंदर साउंडलेस था? हाँ, दूसरी गाड़ी में साउंड लेस था। चलो ठीक है, है ना? ठीक है। अभी आ रही है क्या आवाज वो? हाँ, आ रही है आवाज़। तो चलो कर ही रहा हूँ, चेक कर रहा हूँ, मैं बताता हूँ आपको। ठीक है। अब निकाल के 3 का उसमें लगाना। अब 1 का लगाना।
निकाल, धोखा लगा। तो दोस्तों हमने फायर देखा इंजेक्टर का, तो इंजेक्टर का फायर तो 1 नंबर से भी सेम है, 2 से भी सेम है, 3 नंबर से भी सेम है। मतलब हमारा फायर बराबर है। अगर हमारा कुछ इशू होता, फायरिंग अगर बड़ी हुई होती तो समझते, बाकी ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि 1 नंबर से भी सेम फायर है, 2 से भी सेम फायर है और 3 से भी सेम फायर है। तो चेक करते हैं इसको, देखते हैं। ये आवाज़ आ रही है गाड़ी के अंदर अभी, और वैक्यूम गायब हो गया बेटा इसमें से। उसमें आ रहा क्या? आ रहा? ये हमारा EGR वाल्व ऑन होगा और ये कट आवाज़ ख़त्म। करो स्टार्ट। हाँ करो, स्टार्ट करो। उठाना। उठाओ। तो दोस्तों मिस्टेक समझे, क्या मिस्टेक आ रही है इसके अंदर। आपने कई बार देखा होगा डस्टर 110 वगैरह के अंदर, एक्सेंट, होंडी एक्सेंट, i20 क्रेटा, कोई सी भी गाड़ी लेकर चलो, तो उसके अंदर अगर बूस्ट कम बनता है तो हमारी इंजन की तरफ से कड़कड़ कड़कड़ इस टाइप का साउंड आता है, हमें लगता है इंजेक्टर आवाज़ कर रहा है, लेकिन उसका बूस्ट कम हो जाता है। तो यही हो रहा है इस गाड़ी के अंदर। जैसे कि हमने EGR वाल्व ऑन करा, तो जो हमारे साइलेंसर की एग्जॉस्ट एयर जो साइलेंसर में जाती है वो घूम के हमारा इनलेट मैनिफोल्ड में आती है। तो हो ये रहा है हमारी गाड़ी के अंदर 2 नंबर इंजेक्टर का फायर हमें वैसे तो ठीक दिख रहा है, लेकिन उसमें कहीं ना कहीं दिक्कत है, कम या ज़्यादा। तो हम EGR वाल्व जैसे ही ऑन कर रहे हैं ना, तो हमारा एग्जॉस्ट एयर मैनिफोल्ड के अंदर ऑक्सीजन कुछ ज़्यादा मात्रा के अंदर मैनिफोल्ड में जा रहा है, तो उससे 2 नंबर जो है कंट्रोल कर रहा है। उसको ज़्यादा अगर एयर मिल रही है तो जो फ्यूल ज़्यादा मिल रहा है इंजेक्टर से, वो जला पा रहा है। ये समस्या है। हम EGR वाल्व जब ऑन डायरेक्ट करते हैं तब ये समस्या से हमारी आवाज़ बंद हो जाती है। तो एक बार हम इसका टर्बो का कलच चेक करेंगे। और EGR वाल्व ऑन जरूर होता है जब हम नॉर्मली ठंडी गाड़ी रहती है तब स्टार्ट करते हैं, तो कुछ पॉइंट खुलता है वो 25%, और उसके बाद में जब गाड़ी गर्म हो जाती है 3000 RPM पे जाके ऑन होता है। लेकिन अभी हम डायरेक्ट ऑन कर रहे हैं उसको, तो वो पूरा चिपक रहा है ऊपर। इससे हमारी इनलेट जो एयर है वो कुछ ज़्यादा ही बन रही है, और ज़्यादा ऑक्सीजन जा रहा है 2 नंबर सिलेंडर पे, तो वो डीजल जल पा रहा है, जिसके कारण हमारी आवाज़ बंद हो रही है। करो स्टार्ट। अब हम ये पाइप निकालेंगे EGR वाल्व का, तो गाड़ी हमारी स्टार्ट हो जाएगी। और यही सोचा होगा किसी ने, ये पिस्टन नीचे गिरा। करो स्टार्ट। ये लेकिन अब इंजन में से कट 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 साउंड आना चालू हो जाएगा। पाइप लगा।
क्लच को नीचे करना, क्लच को नीचे करो, कर बंद। नीचे करो, कर स्टार्ट कर गाड़ी, गियर में डाल के दोस्तों, एक तरीका हमारा EGR वाल्व डायरेक्ट करने से भी हमारी आवाज़ बंद हो रही है। दूसरा, हमारा टर्बो का जो क्लच है उसको डाउन करते हैं तो भी हमारी आवाज़ बंद हो जाती है। लेकिन वो किस कंडीशन में होती है? हमारा इंटरकूलर फिटिंग करने के बाद। जैसे हम डाउन करते हैं तो हमारा बूस्ट हाई बनने लग जाता है और हमारी आवाज़ बंद हो जाती है। लेकिन हम इसको डायरेक्ट भी नहीं कर सकते, क्योंकि डायरेक्ट कर देंगे तो हमारा टर्बो सर्विस देगा नहीं, क्योंकि नया टर्बो अभी कस्टमर ने डलवाया है, ज़्यादा सर्विस नहीं देगा। अगर हम बूस्ट इसका डायरेक्ट कर देते हैं तो चलेगा ही नहीं। ठीक है, वो निकाल बाबा। ये कंफर्म कर लो। हाँ, क्या भी आवाज गाड़ी हो रही अरे चाचा का उस्ताद आया। तो दोस्तों, हमने इसका ECU फ्लेसिंग करके देख लिया, इंजेक्टर कोडिंग करके देख लिए। जो हमारा 1 नंबर इंजेक्टर में कोड था वो तीनों में डाल दिए। उसके बाद भी हमारी गाड़ी साउंडलेस नहीं हुई। तेज कर दिया। तो लास्ट में इसका ECM चेंज करके देखते हैं, क्योंकि गाड़ी तो हमने इंजेक्टर इंजन की तरफ से सारी चीज़ें चेक कर ली हैं, टर्बो है EGR वाले। ECU चेंज करके चेक करते हैं लाइसिमला। तो ये है अपना 17C55 4 सिलेंडर, और ये वाला हम लगा के देखेंगे C55 4 सिलेंडर। करते हैं इसको फिटिंग। चाबी चालू करो। एक बार होता है। तो हम जाएंगे न्यू सॉफ्टवेयर में, स्पेशल फंक्शन रेडविन। तो रेडविन हम EMS चेंज कर रहे हैं, EMS चेंज कर रहे हैं तो हमारा इमो का रेडविन उठाएंगे, जिससे हमारी कोई भी चीज़ मिसमैच नहीं हो। जैसे ABS में भी विन नंबर गाड़ी के रहते हैं, एयरबैग, ABS, तो हम इमो का विन नंबर है हमारा 2513 राइट करेंगे हम EMS पे, क्योंकि EMS चेंज कर रहे हैं, EMS में विन नंबर दूसरा होगा। राइटिंग सक्सेस। अब करेंगे हम प्रोग्राम की। तो एक ही की है हमारे पास में, तो टर्न इग्निशन ऑफ, प्रोग्राम की 1। अब इस कंडीशन में हम करेंगे क्लियर DTC, क्लियर ट्रिपल कोड, इमो EMS। अब टर्न इग्निशन ऑफ करेंगे 2 मिनट के लिए और फिर करते हैं गाड़ी। तो दोस्तों, क्लच छोड़ने पे जब ज़्यादा क्लच हम छोड़ रहे हैं तो हमारी गाड़ी बंद हो जाती है, लेकिन वो जो टक टक साउंड आ रहा था वो साउंड आना बिल्कुल बंद हो गया। तो मतलब हमारा ECM का फॉल्ट निकला गाड़ी के अंदर।
एक इंजेक्टर में तो हमारा कंप्रेसर लीकेज हो रहा है, उसका साउंड आ रहा है, बाकी इंजन के अंदर जो टक टक वाला साउंड था बिल्कुल ख़त्म हो गया। रोड नापना, रोड कस्टमर एक्टिवा तो बीच में कर रहे हैं, दुआ देखते हुए साइलेंसर में। हेलो, हाँ उसमें क्या है, वो पार्किंग में गाड़ी खड़ी करी थी, पार्किंग में से निकल नहीं रही है। पार्किंग में खड़ी करी थी, पार्किंग से निकल नहीं रही, ऑटोमेटिक है क्या? गाड़ी तो मैनुअल नहीं, लेकिन वो बटन वाला ऑप्शन है ना, क्या बोलते हैं, आपका गाड़ी स्कैन भी नहीं हो रही है। नहीं, गाड़ी स्कैन तो नहीं होगी वो, क्यों? नहीं होती है, कभी कभी कोई दिक्कत नहीं उससे। ओबीडी में भी नहीं स्कैन हो रही है, हाँ नहीं होगी। तो उसका कोई मतलब ये गाड़ी में है ऐसी दिक्कत की होती है? हाँ नहीं होती, कोई कोई गाड़ी नहीं होती है। अच्छा हाँ, स्कैनर बदल के देखो तो हो भी सकता हो जाए। अच्छा, हाँ ठीक है, फिर मैं इसको करके देखता हूँ, थोड़ा बजा के देखता हूँ एक बार। ठीक। सेकंड